वो निकम्मा, जल्दी उठ, सुबह हो गई। जा मेरे लिए जंगल से एक भैंस पकड़ ला। ठीक है माँ, जाता हूँ। मेरी माँ मुझे निकम्मा समझती है। आज जंगल से सबसे बड़ी भैंस पकड़ के लाऊंगा। मेरी माँ खुश हो जाएगी। वो हाथी, हट जा मेरे रास्ते से, नहीं तो तुझे जान से मार दूंगा, समझी? हाथी को तो मार दिया, अब मुझे भैंस ढूंढना है। वो भैंस, चल मेरे साथ, नहीं तो तुझे भी जान से मार दूंगा, समझी? लगे माफियास, कदे जेल कदे बेल, लगे माफियास। जल्दी बाहर आओ, आपके लिए भैंस ले आया। अरे वाह बेटा, तू तो सच में मेरा हीरा बेटा निकला रे।